जॉन डियर कंपनी के 3 ऐसे ट्रैक्टर जिन्हें भारत में ट्रॉली और खेती के लिए सबसे ज्यादा पसंद किया जाता है, और लास्ट वाला तो आपके भी घर में भी होगा। नंबर 1 पर है जॉन डियर पंच 310। ये ट्रैक्टर 2000 किलोग्राम तक लिफ्टिंग क्षमता, ट्रॉली या ढुलाई के सामान के लिए मजबूत है ये ट्रैक्टर। नंबर 2 पर है जॉन डियर 5050D 2000 किलोग्राम तक लिफ्टिंग क्षमता, ट्रॉली या ढुलाई के सामान के लिए मजबूत और लंबी फ्यूल टैंक 68 लीटर, ज्यादा दूरी या लंबे काम के लिए फायदेमंद। नंबर 3 पर आता है जॉन डियर 5405। इस ट्रैक्टर में पावर 63 हॉर्स पावर और ज्यादा शक्ति और बेहतर टॉर्क, ट्रॉली प्लस भारी ढुलाई या खेत दोनों